भाई उत्कर्ष यादव। यस सर। हमने आपको बताया था सभी पर्सन्स नाउन कहलाते हैं। यस सर। चाहे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, टीचर हो, बार्बर हो, ऐसा बताया था। यस सर। तो पर्सन्स के अलावा भी और चीजें नाउन कहलाती हैं। आज हम बता रहे हैं कि सभी एनिमल्स भी नाउन कहलाते हैं। तो आप पढ़ो और देखो कौन कौन इसमें नाउन्स है। ए गोट इज एन एनिमल। एक बकरी एक जानवर है। एनिमल्स आर कॉल्ड नाउन। जानवर संज्ञा कहलाते हैं। देयरफॉर गोट इज नाउन। एक बकरी एक संज्ञा है, इसलिए एक बकरी एक संज्ञा है। इसलिए बकरी संज्ञा है। एनिमल्स जो नेम है, एनिमल नेम है, वो भी नाउन है। वो भी कह रहा है जानवर, तो जानवर भी कोई जानवर को ही कहा जाएगा, है ना। तो एनिमल भी नाउन है और गोट भी नाउन है। नहीं समझे बात? यस सर, समझ गए। लेकिन यहाँ पर हम आपको केवल गोट के बारे में बता रहे हैं। गोट एक नाउन है। क्यों नाउन है? क्योंकि वो एनिमल है। और कोई भी एनिमल संज्ञा कहलाता है, कोई भी एनिमल नाउन कहलाता है। जैसे कोई भी पर्सन नाउन कहलाता है, उसी प्रकार से कोई भी एनिमल भी नाउन कहलाता है। ऐसे आगे बढ़ो। ए हॉर्स इज एन एनिमल। एक घोड़ा एक जानवर है। एनिमल्स आर कॉल्ड नाउन। जानवर संज्ञा कहलाते हैं। देयरफॉर हॉर्स इज नाउन। इसलिए घोड़ा संज्ञा है। घोड़ा संज्ञा है। आगे भी पढ़ो। ए जैकाल इज एन एनिमल्स। एक गिद्ध एक जानवर है। वो सियार एक जानवर है। एनिमल्स आर कॉल्ड नाउन। जानवर संज्ञा कहलाते हैं। देयरफॉर जैकाल इज नाउन। इसलिए सियार जानवर है। इसलिए सियार संज्ञा कहलाता है। संज्ञा है तो है ही है। जानवर संज्ञा कहलाते हैं, इसलिए सियार नाउन है। समझ रहे हो नाउन के बारे में? यस सर। नहीं समझ रहे हो? समझ गए। तो कितनी तरह के नाउन आपने समझ लिए? पर्सन्स नाउन है। यस सर। एनिमल्स नाउन है और भी चीजें नाउन है। यस सर। ठीक है। बर्ड्स भी नाउन होंगी। ठीक है। यानी सभी क्रिएचर्स नाउन कहलाएंगे। जितने भी जीव है वो सभी नाउन कहलाते हैं। सभी जीवों के नाम ही नाउन है। ठीक, सही।